हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अनदर रिव्यू। सो गाड़ियों के रिव्यू आप लोग देख चुके हैं, बाइक्स के रिव्यू आप लोग देख चुके हैं। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं पाकिस्तान रेलवे का रिव्यू। अभी हमारा ट्रेन का सफ़र है झेलम से इस्लामाबाद, और हम आपको पाकिस्तान रेलवे की ट्रेन का रिव्यू देंगे। उम्मीद करते हैं आपको रिव्यू अच्छा लगेगा। शुरू करते हैं अपनी वीडियो, लेट्स गो। स्टेशन हम पहुंच चुके हैं, बाइक हमने इधर पार्क कर दी है, और ये जो है ये अपनी स्टेशन की पार्किंग है। यहाँ पर आप बाइक्स खड़े करके आगे जा सकते हैं। जब वापस आए यहाँ से अपना बाइक पिक करें और सीधा। तो भाई ट्रेन की टाइमिंग है 9:40 और अभी हो रहे हैं 9:34। अभी यहाँ पर वेट करते हैं। प्लेटफॉर्म पे हम पहुँच चुके हैं और आपको दिखाते हैं सीन। देखते हैं ट्रेन टाइम में पहुँचती है या नहीं। सो फाइनली ट्रेन अपनी पहुँच चुकी है, पूरे 20 मिनट लेट है। ये बिजनेस क्लास का अंदर से सारा, ये बाहर सीटें लगी हुई हैं और ये अंदर कैबिन का सीन है। ये बैठा हुआ है अपना दोस्त कहनी, ये कुछ चीज़ें मिली थी रास्ते में खाने के लिए। और ये सारा कैबिन, ये भी सोए हैं, ये बर्थ है स्लीपर सोने के लिए। हाँ जी कहनी भाई, कैसा एक्सपीरियंस है? भाई बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। बाहर के व्यूज़। रावलपिंडी के दरमियान इसका एक ही स्टॉप आता है जो कि गुजर खान में है। तो अभी उसी स्टॉप पे ट्रेन रुकी है, गुजर खान रेलवे स्टेशन पे। तो अब आप लेते हैं टॉयलेट में। सो फाइनली पहुंच चुके हैं हम रावलपिंडी, और यहाँ पे हमारा थोड़ा सा कोई काम है। उम्मीद करते हैं आपको ट्रेन का रिव्यू अच्छा लगा होगा।